हेलो गाइज, मेरा नाम है अजय मीना और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अजय नाटोस नाम से। हेलो गाइज, मेरे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको मेरी वीडियो तो भी बनाऊं तो आप तक वह पहुंचते रहे और बेल आइकन को ज़रूर दबा देना। हेलो गाइज, हम वीडियो शुरू करते हैं। गाइज, आप जानते हैं कि हमें किसी भी साउंड इफेक्ट्स को डाउनलोड करने के लिए हमें गूगल में जाना पड़ता है, लेकिन आज आपको मैं एक नई ट्रिक बताता हूँ जिससे आप अच्छे साउंड इफेक्ट्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। हेलो गाइज, पहले आपको क्या करना होगा, बिडमेट डाउनलोड करना होगा। बिडमेट ऐप को आपको चालू कर लेना है। ये देखिए चालू हो रहा है और फिर आपको कुछ नहीं यार, आपको तो खाली एक कुछ सर्च करना है कि फनी साउंड इफेक्ट्स, ऐसे इस तरह से आ जाएगा और आपको यूट्यूब कर लेना है। यूट्यूब पे इस तरह से जा कर के ये खुलने में थोड़ा टाइम ले रहा है क्योंकि केबी बहुत कम आ रही है। ये देखो, ये खुल गए। ये सारे के सारे साउंड इफेक्ट आ गए। जैसे कि 50 सेकंड का साउंड इफेक्ट है ये वाला। इस साउंड इफेक्ट्स को डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, ये देखो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे फनी साउंड इफेक्ट भूत का आपको ये साउंड इफेक्ट करना है। जैसे फनी इज पिक्चर आपको घूसे की आवाज़ को करना है तो कुछ भी नहीं है यार। देखो, ये देखो गन शॉट पे ऐसा आपने क्लिक किया और ये देखो यहाँ से ऐसे वीडियोस चालू हो जाएगी। आप देखते जाइए। इसको यहाँ से ऐसे कर लेना है। पॉपुलर साउंड इफेक्ट्स, फन एंड गेम्स। ये देखो, जिस तरह आपको डाउनलोड करना है तो आपको कुछ भी नहीं है, इस पर क्लिक करना है डाउनलोड चिन्ह पे और वीडियो चालू होने लग जाएगी डाउनलोड। ऐसे देखो यहाँ पे बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स है, ये बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स आ गए हैं। इस कुछ नहीं यार, बहुत साधारण तरीका है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें यार और कमेंट करें और शेयर करें और सब्सक्राइब करना नहीं भूले यार। प्लीज़ गाइस यार, ऐसा बिल्कुल कर देना है ताकि यार कि मुझे भी अच्छा लगे कि मेरी वीडियो किसी को और को भी अच्छी लगी हो। थैंक यू यार, बिल्कुल थैंक्स गाइज।